तो गाइज आज की इस वीडियो के अंदर होने वाला है सबसे ज़रूरी बात, आपको घर पर बिल्कुल भी ट्राई नहीं करना है। तो गाइज आज की इस वीडियो के अंदर हम इस बोतल के साथ एक मज़ेदार वाला एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। तो गाइज हमने चक्री के चारों ओर लगाया था पटाखा को, मज़ा नहीं आया। वीआईपी को पानी पूरी में लगाया, काफ़ी चीज़ों में लगाया, मिनी स्पीकर में लगाए, डब्बे में लगाए गाइज, तरबूज में लगाए, लेकिन मज़ा नहीं आया। लेकिन गाइज आज की इस वीडियो के अंदर हम इस पटाखों को इस बोतल के अंदर डालकर फिर जलाने वाले हैं और देखते हैं जो आपकी ये बोतल है इन पटाखों से बच पाती है या फिर नहीं। तो लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आपको जरूर कर लेना है। तो गाइस ऐसी मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो और एक्सपेरिमेंटल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहना है। तो गाइस हम इस बोतल को इनके साथ कंपेयर करने वाले हैं और देखते हैं कि ये बोतल बच पाती है या फिर नहीं। इसमें डालते हैं पटाखों को और देखते हैं जो ये अपनी बोतल है ये बच पाती है या फिर नहीं। तो गाइज आपने देखा जैसे मैंने इसको चलाया तो गाइज यहाँ पर देखो बोतल तो बिल्कुल भी नहीं बची है, यहाँ पर देख सकते हो गाइज। बाकी पटाखों और गाइज कुछ पटाखे बचे हुए हैं और गाइज एक मैंने बम भी लगाया था इसके अंदर, उसने गाइज थोड़ा सा धमाका किया। और यहाँ पर देखो अपने जो है पटाखे हैं गाइज इसका बिल्कुल भी बुरा हाल कर दिया, एकदम खत्म कर दिया। तो गाइज इसी के साथ लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना और मिलते हैं अगर वीडियो किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।